औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इरशाद हेल्थ सेंटर की तरफ से हकीम इरशाद। तमाम नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आज की हमारी वीडियो पुरानी से पुरानी खांसी के मतलब है। जिन मेरे दोस्तों को, भाइयों को क्रॉनिक कफ़ के मसाइल हैं या इस तरह की खांसी है कि किसी भी मेडिसिन के खाने के बावजूद भी ठीक नहीं हो रही, इसमें अफाका नहीं आ रहा, तो उस पुरानी और क्रॉनिक खांसी को जड़ से ख़त्म करने के लिए एक बेहतरीन और मुजरब नुस्खा बताऊंगा, जिसके सिर्फ 3 दिन या 4 दिन इस्तेमाल करने से ही अल्लाह पाक आपको शफ़ा अता फरमाएंगे। नुस्खा नोट फरमा लें। सिर्फ 2 से 3 चीज़ें हैं, कहीं से भी आपको बआसानी मिल जाएंगी। नंबर 1 पर आपने नीम की पत्तियां लेनी है 10 ग्राम। नंबर 2 पर आपने काली मिर्च लेनी है 5 ग्राम। नीम की पत्तियों को छाँव में रख कर खुश्क कर लें और इनका ब्रीक पाउडर बना लें। काली मिर्च को भी ग्राइंड करके ब्रीक पाउडर बना लें। जब ये पाउडर बन जाए तो इसके अंदर 1 चम्मच शहद का डालकर इनकी गोलियां बना लें। चने के बराबर, देसी चना छोटा होता है थोड़ा, उसके बराबर गोलियां बना लें। इसका तरीका इस्तेमाल यह है कि 1 गोली सुबह को आपने नीम गर्म दूध या चाय के साथ और 1 गोली रात को सोने से पहले आपने इस्तेमाल करनी है। तो इंशाअल्लाह 2 से 3 दिन के अंदर अंदर ही पुरानी से पुरानी खांसी का जड़ से ख़ात्मा हो जाएगा। जिन मेरे दोस्तों को खांसी के साथ बलगम आती है, खांसी के साथ रेशा निकलता है, जिनको निमोनिया की शिकायत है, जिनको दमे की शिकायत है, जिनको सांस चढ़ता है, जिनके गले में इन्फेक्शन हो जाती है, जिनके गले में दर्द होने लग जाती है, जिनके गले में स्वेलिंग हो जाती है, जिनके गले के अंदर टॉन्सिल बन जाते हैं, जिनकी चेस्ट के अंदर शदीद दर्द होने लग जाता है, छाती पर दर्द होने लग जाता है और बलगम और रेशे का खराज नहीं होता है। किसी भी बच्चे या बड़े को निमोनिया की शिकायत हो जाती है, सर्दी लगने की वजह से कफ़ हो जाए, खांसी हो जाए, उन तमाम सिम्टम को दूर करके आपको सेहतमंद ज़िंदगी बसर करने के काबिल बना देने वाला नुस्खा है मेरे भाइयों। इसलिए आप ख़ुद भी इसका इस्तेमाल करें, अपने दोस्तों को भी इस्तेमाल करवाएं, अपने बच्चों को इस्तेमाल करवाएं, तो आप हर तरह की पुरानी से पुरानी खांसी से इंशाअल्लाह ठीक हो सकते हैं। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अल्लाह पाक आपको, आपकी फैमिली के लिए, आपके अज़ीज़ व अक़ारिब के लिए आसानियाँ पैदा फरमाए और मुकम्मल सेहत अता फरमाए। जज़ाकल्लाह व अहसन अल जज़ा।